देखो सही है, चला जा। अबे कहाँ रह गया था बे? बाबा को बुलाने गया था, अकेले आया है। बाबा बोले तुम चलो हम पहुंच रहे हैं। बाबा कहाँ देखा बाबा, ऐसे ही सबको परेशान करता रहता है, कभी इसके ऊपर कभी इसके जादूगर ऊपर। खांसी इसका कटवाते खांसी हैं। किसी तरह से ठीक कर दीजिए। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? और अभी तो रुको। अरे खतरनाक लोग हैं। अब बस खाली एक बार ये जादूगर ताबीज बाबा, इसके गले में जादूगर। बांध दो, फिर देखो खांसी का। अबे उधर उधर उधर। देखा बाबा, कितना खतरनाक खांसी है। इसको ताबीज पहना दीजिए किसी तरह से बाबा। चलो भाई देखो अब मैं क्या बाबा बाबा